पनीर एक ऐसी चीज़ है जो कभी डिसअपॉइंट नहीं करता। आज हम बना रहे हैं एक क्विक, स्पाइसी और फ्लेवरफुल पनीर रेसिपी जो मील के साथ भी परफेक्ट है और स्टार्टर की तरह भी सर्व हो सकती है। हम बना रहे हैं क्रिस्पी पनीर इन गार्लिक सॉस। तो चलिए शुरू करते हैं। लगभग 200 ग्राम पनीर लीजिए और उसे क्यूब्स में काट लीजिए। अब इन क्यूब्स को एक बोल में डालकर थोड़ा नमक, आधा चम्मच काली मिर्च का पाउडर और एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर डाल दीजिए। अच्छे से टॉस करेंगे ताकि हर क्यूब पर कोटिंग इवनली लग जाए। ये कोटिंग ही पनीर को कुक करने पर हल्का सा क्रिस्पी टेक्सचर देगी। अब एक पैन गरम करेंगे। इसमें डालेंगे एक छोटा चम्मच तेल और एक छोटा चम्मच बटर। जैसे ही बटर मेल्ट हो जाए, एक बड़ा चम्मच फाइनली चॉप्ड लहसुन का डाल देंगे। लहसुन को हल्का गोल्डन और एरोमेटिक होने तक भून लेंगे। अब डालेंगे आधा चम्मच चिली फ्लेक्स। आप अपने टेस्ट के हिसाब से इसकी क्वांटिटी एडजस्ट कर सकते हैं। उसके तुरंत बाद पनीर क्यूब्स डाल देंगे। हीट को मीडियम लो रखेंगे और दोनों साइड से पनीर को धीरे धीरे कुक होने देंगे। धीरे धीरे पनीर का कलर चेंज होगा और बाहर से हल्का क्रिस्पी हो जाएगा, लेकिन अंदर से रहेगा ये एकदम सॉफ्ट। जब तक पनीर कुक हो रहा है तब तक हम एक स्लरी बना लेंगे। एक छोटी कटोरी में एक बड़ा चम्मच कॉर्नफ्लोर डालकर 1/4 कप पानी मिला लेंगे। अच्छे से स्टिर करके लम्प फ्री मिक्स बना लेंगे। अब तक पनीर क्रिस्पी और कुक हो चुका होगा। अब इसमें स्लरी डाल देंगे। तुरंत ही 1 चम्मच सोया सॉस का और 1 चम्मच शेजवान सॉस ऐड कर लेंगे। सभी पनीर क्यूब्स को जेंटली टॉस करेंगे ताकि वो ग्लॉसी और फ्लेवरफुल सॉस में अच्छे से कोट हो जाएं। एंड में थोड़ी सी स्प्रिंग अनियन ग्रीन्स और चॉप्ड हरा धनिया डाल दीजिए। अगर ज़रूरत हो तो नमक एडजस्ट कर सकते हैं। एक फाइनल स्टिर करके डिश रेडी है। अब देखिए पनीर क्यूब्स बाहर से क्रिस्पी, अंदर से जूसी और ऊपर से वो गार्लिक की स्पाइसी सॉसी कोटिंग के साथ एकदम टेम्पटिंग लग रहे हैं। तो अगली बार जब आपको क्विक और फ्लेवरफुल डिश बनानी हो, ये ज़रूर ट्राई कीजिए।